अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। जानवरों से भी इंसान भलाई किया करे। ये बिल्ली माशाल्लाह गोश्त खा रही है। इन मासूमों की दुआएं भी लगती हैं, बहुत दुआएं देती हैं, तो गोश्त दिया करें। बिल्ला बिल्ली हो, कबूतर हो, आपका परिंदे हो, चील वगैरह हो। ख़ास तौर बिल्ली, कहते हैं बिल्लियों की दुआ कबूल होती है। तो बिल्ली वालों के का बड़ा किस्सा मशहूर है एक। तो इन बिल्लियों को गोश्त दिया करें, इनका ख्याल किया करें, इनका एहसास किया करें। ये बिन ज़बान के दुआएं देते हैं, मासूम जानवर इनकी दुआएं लगती हैं। तो दुआ कीजिए और दुआ लीजिए।